दुनिया की कुछ अजीबोगरीब पक्षी जिनकी आवाज सुनकर आप भी चौंक जाओगे, तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर यह डॉग आपको क्यूट लगता है तो, वरना यह मक्खर आपको काट लेगा। नंबर 1 पे है ग्रेकेटा बर्ड। इसकी आवाज इतना खतरनाक होता है कि अगर आप इसकी आवाज सुनोगे तो रात को नींद नहीं आएगा। तो सुनो इसकी आवाज। नंबर 2 पे है कैपेशियन बर्ड। इसकी आवाज ऐसा है कि अगर आप इसकी आवाज सुनोगे तो आपको लगेगा कि आप किसी ट्रेन के इंतजार में प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए हैं। तो सुनो इसकी आवाज।